हेलो गाइस, अच्छी होगी। आज ऐसा है कि शरीर जो है खाना सुबह से उठ गया, खाना हो गया, खाना किए तो बैठे घूम से पूछता हूँ खाना क्यों नहीं खा रहे। कैसे खा पूछना वाला खाना कैसे नहीं खा पापा नहीं खाते गल्ला आलू मंगा दूर रहे देखो कंचन आलू चाहिए। कंचन आ गया है इधर पे, डॉगी है, उसका नाम है कंचन। मेरे पीछे दिख रहा है उसका नाम है श्रीश। श्रीश आलू आलू लोगे ना श्रीश? बेटा इधर देखो ना। ऐ उसका मम्मी इधर पे चावल चुन रहे हैं। हाँ बेटा ऐसे गुमसुम से बैठे हैं? हैं? सदमा होगी भात ना खाने खाओगे क्या चीज की दवाई पिला दी तो? सिरप सिरप पीबे? सिरप लाओ सिरप। हाँ नहीं खाता पिया चलो चलो। ये तो बदमाश है, खाना खाना ला बदमाश है भाई। ये बहुत बदमाश है। सिरप पहले 2-3 महीना पहले ठीक था, जब वो 1.5 साल का था ना, पी लेता था अपने से खुद से। अभी ऐसा हो गया कि कहीं क्या करूँ, तबीयत खराब है इसका भी और मेरा सर्दी पकड़ लिया। ऐसा लगा कि ये सुबह भी उठा है 7 बजे 7-10 में, उठ के बोल रहा 5 से चावल चाय पक गया तो भात उसको ये बैठा नीचे खा लिया, दवाई पिला देगा ऐसे जानो लेके आम दवाई ला। तभी तो होगा ठीक रही। रीस दवाई नहीं पियोगे तो नहीं होगा ठीक। है ना बेटा? लाओ दवाई पियोगे नहीं? पियोगे दवाई नहीं पियोगे? खाओगे? यहाँ पे ऐसा है सीन, ये ना डर रहा है दवाई पिलाने का करके, फिर रोने लग गया था। ये दवाई पीने से इतना डरता है। चलो दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। आया हूँ अच्छी
अच्छे ही होंगे आप लोग। जय भारत जय श्री राम।